إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر معزز حاضرین محترم بزرگوں دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں رب دو جہاں کی کتاب قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کی دوسری آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے مطالبہ یہ کیا فصل لربك وانحر کہ آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے وانحر اور نحر کیجئے قربانی کیجئے تو آئیے سب سے پہلے ہم یہ جان لیں کہ قربانی کیا ہے قربانی کا مفہوم اور اس کا مطلب کیا ہے قربانی نام ہے ہر اس چیز کا ہر اس عمل کا جس کے ذریعہ بندہ اللہ رب العالمین کی قربت اور اس کی نزدیکی حاصل کرے ایک مرتبہ پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں تاکہ آپ اپنے ذہن میں اس تعریف کو بٹھا لیں تاکہ آگے چل کر کے بات کو سمجھنے میں آسانی ہو سکے قربانی نام ہے ہر اس چیز کا جس کے ذریعہ بندہ اللہ کی قربت اور اس کی نزدیکی حاصل کرے سوال یہ ہے کہ قربانی کی ابتدا کب سے قربانی کا رواج کب سے ہے کب سے رائج ہے قربانی اس سلسلے میں قرآن حکیم ہمیں یہ آگہی دیتا ہے یہ شعور دیتا ہے وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوا کہ ہم نے ہر امت میں قربانی کا ایک طریقہ مقرر کر رکھا ہے گویا حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر کے ہمارے رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام اس دنیا میں مبعوث ہوئے اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کی امت کو قربانی کا قانون دیا تھا بالفاظ دیگر تمام انبیاء کرام کی امتوں کے اندر قربانی کا رواج تھا کوئی بھی امت قربانی کے تصور سے خالی نہیں رہی ہے یہ اور بات ہے کہ لوگوں کے طریقے قربانی کے الگ الگ تھے ان کے نام الگ تھے کسی نے اس کا نام بلیدان رکھ دیا
किसी ने उसका नाम निर्वाण रख दिया, किसी ने उसका नाम नजर और भेंट रख दिया, किसी ने उसका नाम कुर्बानी रख दिया। ये उस सवाल का जवाब है कि कुर्बानी कब से राइज है। जवाब, जब से इस धरती पर इंसान मौजूद है, आदमी मौजूद है, कुर्बानी मौजूद है। यहीं पर एक दूसरा सवाल जहन में उठता है कि सबसे पहले कुर्बानी किसने की। इस सिलसिले में कुरान मजीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करते हुए कहता है, वत्लु अलैहिम नबअ इब्ने आदम बिलहक इज क़र्रबा क़ुर्बानन फ़तुक़ब्बिल मिन अहदिहिमा वलम यतक़ब्बल मिन अल-आख़र क़ाल लअक़तुलन्नक क़ाल इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तक़ीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनके सामने आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का वाकया हक के साथ बयान कर दीजिए। हक के साथ, इफ़रात और तफ़रीत नहीं चलने वाली। तौरात के अंदर बहुत सारी चीजें हज़्फ़ हो गई, गायब हो गई। आप हक के साथ आदम अलैहिस्सलाम के दोनों वाकयात इनके सामने बयान कर दीजिए। इद क़र्रबा क़ुर्बानन फ़तुक़ब्बिल मिन अहदिहिमा, जब आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों ने कुर्बानी पेश की तो उनमें से एक की कुर्बानी कबूल हुई, वलम युतक़ब्बल मिन अल-आख़र, दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। तो जिसकी कुर्बानी कबूल नहीं हुई, उसने उससे जिसकी कुर्बानी कबूल हो गई थी कहा, लअक़तुलन्नक, मैं तेरा मर्डर कर डालूंगा, तुझे कत्ल कर दूंगा। देखो, बुराई का जवाब अच्छाई से दे रहा है उसका भाई। قال انما يتقبل الله من المتقين, ये नहीं कहा कि मैं भी तुम्हें कत्ल कर दूंगा, मैं भी तुम्हें मार डालूंगा, नहीं कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुत्तकीन लोगों की कुर्बानी कबूल करता है। बुराई का जवाब अच्छाई से भाई दे रहा है। आज भाई कहे मारूंगा, मार के दिखा, वो उससे पहले आस्तीन चढ़ा लेता है। और वो हदीस बुखारी की कि कातिल और मक्तूल दोनों जहन्नम में, तो एक अलग तफसील है। قال انما يتقبل الله من المتقين, अल्लाह ताला कुर्बानी तो मुत्तकीन लोगों की कबूल करता है। इसका मतलब जिसके दिल में तकवा है कुर्बानी उसकी कबूल होने वाली है, जिसके दिल में तकवा मौजूद नहीं उसकी कुर्बानी कबूल नहीं होगी। ये उस सवाल का जवाब है कि सबसे पहले कुर्बानी किसने की। जवाब, आदम के दोनों बेटों हाबिल और काबिल ने। एक तीसरा सवाल जहन में उठता है, उन दोनों ने किस चीज की कुर्बानी अल्लाह के हुजूर पेश की। तौरात के अंदर लिखा हुआ है कि हाबिल ये बकरियों और दुम्बों के रेवल रखता था, बकरियां और दुम्बे चराता था, और काबिल ये खेती बाड़ी करता था। हाबिल ने कुर्बानी के तौर पर अपने रेवल से नहायत ही खूबसूरत उमदा फरबा मोटा ताजा एक दुम्बा निकाला और उसे बतौर कुर्बानी अल्लाह के हुजूर पेश कर दिया। और काबिल खेती बाड़ी करता था, अपने गल्ले में से नहायत रद्दी किस्म का गल्ला निकाल करके अल्लाह के हुजूर बतौर कुर्बानी पेश कर दिया। यहीं से उसके इस अमल से उसकी हुस्ने नीयत और बदनीयत का अंदाजा हो गया कि किसकी कुर्बानी कबूल होनी चाहिए और किसकी कुर्बानी कबूल नहीं होनी चाहिए। हाबील ने सबसे उमदा चीज, सबसे अच्छी चीज, अपने रेवड़ में सबसे खूबसूरत जानवर निकाल करके अल्लाह के हुजूर पेश किया, और काबिल नहायत रद्दी किस्म का गल्ला पेश किया। ये उस सवाल का जवाब है कि उन दोनों ने किस चीज की कुर्बानी पेश की। एक सवाल और जहन में आता है कि पता कैसे चला कि एक की कुर्बानी कबूल हुई, दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई, अलामत क्या थी। तौरात के अंदर लिखा हुआ है कि जमाने कदीम में यह इल्हामी दस्तूर था कि जब कोई अल्लाह के हुजूर कुर्बानी पेश करता तो आसमान से एक आग उतरती थी और वो आग मकबूल कुर्बानियों को जला करके भस्म कर देती थी, जला करके राख कर देती थी, खा जाती थी वो आग, और जो कुर्बानी मकबूल नहीं होती उसे छोड़ करके चली जाती। उससे अंदाजा हो जाता कि ये कुर्बानी अल्लाह के नजदीक कबूल हो गई है। ईलिया एक नबी गुजरे, उस नबी के वाक्य में मजबूर है कि आसमान से एक आग उतरी और उस आग ने मकबूल कुर्बानियों को लकड़ियों और पत्थरों समेत खा करके चली गई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जब दुआ कर चुके तो आसमान से एक आग उतरी और उस आग ने मकबूल कुर्बानियों को जला करके राख कर दिया। क्या इन तमाम बातों का कुरान में कोई वजाहत नहीं है, कुरान में कोई सराहत मौजूद नहीं है?
इशारा मौजूद है। कुरान करीम ऐसी किताब है कि इशारों में पूरी पूरी कौम की तफसील बयान कर देता है कोई इसमें गौर करने वाला, है कोई इसमें फिक्र करने वाला। अल्लाह ने फरमाया الذين قالوا ان الله عهد الينا الا نؤمن لرسول حتى ياتينا بقربان تاكله النار। ये लोग कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, ان الله عهد الينا कि अल्लाह ने हमसे ये अहद लिया हुआ है الا نؤمن لرسول कि हम किसी रसूल पर उस वक्त तक ईमान न लाएं حتى ياتينا بقربان जब तक कि वो रसूल एक ऐसी कुर्बानी ना लेकर के आए। ताकुलहुन नार, नार मींस फायर, आग। जब तक कि वो रसूल ऐसी कुर्बानी ना लेकर के आए जिसे वो आग उस कुर्बानी को खा ले। इसका मतलब कुरान के अंदर इशारा मौजूद है। जमाने कदीम में एक ऐसा दस्तूर था, मौजज़े के तौर पर अल्लाह ताला आसमान से आग नाजिल करता और मकबूल कुर्बानियों को वो आग जला करके खालिस्तर कर देती, राख कर देती थी। अगर यही निज़ाम, यही दस्तूर और यही सिस्टम आज हमारे ज़माने में होता तो मैं कहता हूँ 99% लोगों की कुर्बानियाँ खतरे से खाली नहीं रहती। आज हमारे दिलों के अंदर तकवा खत्म हो गया है, रस्मी मुसलमान बन करके रह गए हैं, सारी चीज़ें शोहरत रिया और नमूद के तौर पर हम अंजाम दे रहे हैं। वो ज़माना ऐसा था और यही वजह है कि हसद और जलन के मारे काबिल ने हाबिल का मर्डर किया था, कत्ल किया था। अगर वही सिस्टम वही निज़ाम आज हमारे ज़माने में मौजूद होता तो ज़रा हम अपने गिरेबान में झांक करके देखें। ये उस सवाल का जवाब है कि कैसे मालूम हुआ कि हाबिल की कुर्बानी कबूल हो गई और काबिल की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। जवाब, आसमान से आग उतरती और आग उस कुर्बानी को, मकबूल कुर्बानी को खा जाती थी, और जिस कुर्बानी को छोड़ देती तो आदमी ये समझ जाता कि अल्लाह ताला को ये मेरी कुर्बानी कबूल, उसके नज़दीक मकबूल नहीं हुई। इस जवाब से दो बातें और मालूम हुई। पहली बात तो यह मालूम हुई कि जमाने कदीम से कुर्बानी की यह इबादत तमाम इबादत का में से एक अहम जुज रही है। जिस तरह अफजलुल इबादत, रसूल इबादत नमाज हर नबी की उम्मतों में फर्ज थी, इसी तरह से कुर्बानी भी तमाम अंबिया की उम्मतों में फर्ज थी। यह अलग बात है कि उसके नाम और तरीके अलग हुआ करते थे। एक बात तो यह मालूम हुई। दूसरी बात यह मालूम हुई कि इंसान ने जब से इस धरती पर आंखें खोली हैं, सबसे पहली तहजीब, सबसे पहला कल्चर खुदा परस्ती का था। लोग एक अल्लाह को मानने वाले थे, एक अल्लाह की इबादत करते थे, एक अल्लाह के लिए कुर्बानी किया करते थे। बाद में शिर्क आया, नूह अलैहिस्सलाम की कौम के अंदर शिर्क पैदा हुआ, और उससे पहले लोग सिर्फ एक अल्लाह को मानने वाले थे। बाद में नए नए नजरियात पैदा हुए। ये इस तरह से मसल मशहूर हुई कि लोग पहले कीड़े थे, मकूड़े हुए, फिर चूहे हुए, फिर बंदर हुए, फिर इंसान के कालब में आदमी ढल गया। ये सब नजरियात बात की पैदावार है। पहले पहल जो इंसान ने इस धरती पर आंखें खोली, सिर्फ एक अल्लाह को मानने वाले लोग थे। तो एक की कुर्बानी कबूल हुई, दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई। वजह क्या थी, सबब क्या था कि एक की कुर्बानी कबूल हुई, दूसरे की कुर्बानी कबूल नहीं हुई? उसका सबब, उसकी वजह तकवा। जिसके दिल के अंदर तकवा मौजूद था उसकी कुर्बानी कबूल हो गई, जिसके दिल के अंदर तकवा मौजूद नहीं था उसकी कुर्बानी मर्दूद हो गई, उसके मुंह पे मार दी गई। और यही वजह है तमाम अंबियाए किराम जब दुनिया में मबूस किए गए तो उन्होंने अपनी उम्मतों के दिलों के ऊपर सबसे ज्यादा मेहनत की। सबसे पहला काम जो उन्होंने किया, तमाम अंबिया ने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत के बाद 13 साल मक्का के अंदर रहे, कोई हुक्म नहीं दिया कि रोजा रखो, हुक्म नहीं दिया कि शराब छोड़ दो, जुआ छोड़ दो, नहीं। पहले उनके दिलों पर मेहनत की। अरब वाले शराब के रसिया थे, शराब उनकी जिंदगी का जुज़ लायन पर उनकी फितरत सानिया बन चुकी थी। वो शराब के इस कदर असीर बन चुके थे कि शराब के बिना वो चल नहीं सकते, वो जिंदगी गुजार नहीं सकते थे। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शराब को डायरेक्ट हराम नहीं किया, पहले उनके दिलों के ऊपर मेहनत की। जब उनके दिल आईने की तरह साफ और शफाफ हो गए तो मदीना आए और कहा कि शराब हराम, और सहाबे किराम ने जैसे ही सुना लोगों ने अपने मटके तोड़ दिए। बाद सहाबे किराम के लबों तक जाम छलकते हुए जाम आ पहुंचे थे,
जैसे ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुना, वो छलक में जान को उन्होंने फेंक दिया और ऐसा लग रहा था कि जैसे मदीने की गलियों में शराब की नदियां बह रही हैं। ये है तकवा, ये है अमल। जब आदमी का दिल साफ हो जाता है, अल्लाह और उसके रसूल की कोई बात कानों से टकराती है, आदमी अपने ख्वाहिशात की कुर्बान को कुर्बान कर देता है, अपने तमाम अरमानों और तमाम आरज़ुओं को कुर्बान कर देता है। यह है तकवा, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तकवा हा होना, अत्तकवा हा होना, अत्तकवा हा होना, तीन मर्तबा ने फरमाया। तकवा का महल कल्ब है, दिल है, इस दिल के अंदर तकवा होता है। यह कुर्बानी सिर्फ जानवर के ज़बह करने का नाम नहीं है। जानवर के हलकों पर जब हम छुरी रखते हैं, फेरते हैं, तो हम खामोश ज़बानी ये अहद करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से इकरार करते हैं कि ऐ पाक परवरदिगार, जिस तरह आज तेरा हुक्म आ जाने के बाद दसवीं ज़िलहिज्जा के दिन हम जानवर के गर्दन पर, उसके हलकों पर छुरी फेर रहे हैं, ऐ अल्लाह अगर तेरा हुक्म आ जाएगा, तेरे रसूल का फरमान आ जाएगा, हम अपने ख्वाहिशात को, हम अपने अरमान को, हम अपने तमाम आरज़ुओं और तमन्नाओं को, खानदानी रस्म व रिवाज हो, मुआशरती हो, समाजी रस्म व रिवाज हो, इसी तरह जिस तरह हम जानवर के गर्दन पर छुरी चला रहे हैं, हम तमाम रस्म व रिवाज के गर्दन पर छुरी चला देंगे। लोग नाराज होते हैं, नाराज हो जाएं, लोग दुश्मनियां करते हैं, करने दो, मगर अल्लाह उसके रसूल का फरमान आने के बाद हम बिल्कुल तमाम अपने अरमानों पर इसी तरह हम छुरी फेर देंगे। ये तकवा है, ये कुर्बानी दर्स, कुर्बानी का दर्स है। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। ऐ कुर्बानी करने वाले सुनो, ये जो कुर्बानी तुम करते हो, उस कुर्बान, इस कुर्बानी का गोश्त, इसका खून अल्लाह को नहीं पहुंचता है। वलकिन यनालहु तक्वा मिनकुम, अल्लाह को क्या पहुंचता है? अल्लाह को हमारे दिलों का तकवा पहुंचता है। ये कुर्बानी जब हम करते हैं तो अहद करते हैं कि अल्लाह जब तेरा हुक्म आएगा तो हम अपने जान, हम अपने माल, हम अपने आलो औलाद, अब हम अपनी तमाम जाहो जलाल की कुर्बानी तेरे रास्ते में पेश कर देंगे। ये जज्बा होना चाहिए कुर्बानी, ये जज्बा इबाद, जज्बा बंदगी का मजहर है। मगर इस दर्स को उम्मत फरामोश कर चुकी है। एक रस्म की तरह कुर्बानी लेकर के, जानवर लेकर के आ गया और ज़बह कर दिया। इस कुर्बानी के जो दुरूस हैं, उन दुरूस पर हमें गौर करना चाहिए। तो हाबील की कुर्बानी कबूल इसलिए हुई कि उसके दिल के अंदर तकवा था, और काबील की कुर्बानी कबूल नहीं हुई इसलिए कि उसके दिल के अंदर तकवा मौजूद नहीं था। उसने सबसे अच्छा जानवर, खूबसूरत फरबा और मोटा जानवर अल्लाह की बारगाह में पेश किया, और उसने नहायत ही रद्दी किस्म का जानवर पेश किया, गल्ला पेश किया। एक सवाल ये उठता है कि हम और आप जो कुर्बानी करते हैं, इसका लिंक कहां से, इसका ताल्लुक, इसका सरचश्मा कहां है? और ये कोई नया सवाल नहीं है। बाज ज़ईफ रिवायात के अंदर सहाबे कराम ने, जो रिवायत सनदन ज़ईफ है, सहाबे कराम ने यही सवाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, मा हिय अल अबाही या रसूलुल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कुर्बानी क्या है, इस कुर्बानी की हकीकत क्या है जो हम करते हैं दसवीं ज़िलहिज्जा के दिन? फरमाया, सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, रिवायत ज़ईफ है सनदन, सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे नबी, तुम्हारे बाप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। गोया ये हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सुन्नत है, और हमारे बाप, हमारे दादा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दोनों सुन्नतें इकट्ठा हो रही हैं। इसकी हकीकत क्या है, इसका मकसद क्या है? पलटिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी की तरफ और उनकी जिंदगी का जायजा लीजिए कि उनकी जिंदगी में क्या चल रहा था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में बूढ़ा बाप, तफसील के लिए मौका नहीं है, इख्तसारन अर्ज कर रहा हूं, बूढ़ा बाप, उस बूढ़े बाप को अल्लाह ताला ने आजमाइश के लिए यह मुतालबा किया कि अगर तुझे मुझसे सबसे ज्यादा मोहब्बत है तो अपनी सबसे ज्यादा अजीज चीज को मेरी राह में कुर्बान कर, तेरे नजदीक जो चीज सबसे ज्यादा प्यारी है उस प्यारी चीज को मेरी राह में कुर्बान कर दे। इब्राहिम चूंकि खलीलुल्लाह थे, समझ गए
कि मेरे नजदीक सबसे प्यारी चीज मेरी लाठी, मेरा बेटा इस्माइल है। अल्लाह ताला इन्हीं की कुर्बानी का मुतालबा कर रहा है। और वो बूढ़ा नबी, अल्लाह अकबर, हैरत होती है जब आदमी इन वाकयात को हसास तौर पर समझता है, इस पर गौर करता है तो हैरत होती है। वो बूढ़ा नबी छुरी लेकर के अपने बेटे को लेकर के चल गए जबा करने के लिए। और ऐसा नहीं कि बेटे को धोखे से कत्ल करने और जबा करने के लिए लेके जा रहा, नहीं, बल्कि बेटे से सवाल कर रहा है, या बू नहीं इन्नी अराफिल मनामी अन्नी अज़बहुक फंदुर मादा तरा, मेरे बच्चे मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे जबा कर रहा हूं। फंदुर मादा तरा, तू क्या बोलता है, तेरा क्या ख्याल है उस होनहार ज़हीन नेक साले बच्चे, आज के बच्चे कैसे होते हैं, नमाज पढ़ने का तरीका मालूम नहीं, उसने हाया थी बच्चा है, कंसिन है, उसके जर्री कौल को कुरान ने रिकॉर्ड कर लिया। या अबति फाइल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिन सादिर, बाबा जान, अबू जान, आप को जो हुक्म मिला है, अल्लाह की तरफ से जो भी मुतालबा है आप उसे पूरा कर गुजरिए, आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। आज के बच्चे शादी शुदा है, खुद बाप बन चुके हैं, मगर अपने बाप की कदर नहीं कर रहे हैं। ये कमसिन बच्चा कुर्बान होने के लिए तैयार हो रहा है। बच्चे वो मुस्तंडी औलादें जो जवान हो चुकी हैं, वो खुद चार चार बच्चों के बाप बन चुके हैं और वालिदैन तड़प तड़प कर जी रहे हैं, दवा के लिए इलाज के लिए पैसे नहीं उनके पास। ये आज हमारी कौम की हाल, ये कुर्बानी का मतलब समझेंगे, ये कुर्बानी का दर्द समझेंगे। और अल्लाह ने आगे फरमाया, वालिदैन ये तुम्हारे लिए जन्नत भी है जहन्नम भी है। वक्त नहीं है क्या क्या बोलूं। इमाम इब्ने सीरीन रहमतुल्लाह का वाकया, गालिबन उनकी वालिद का इंतकाल हो गया, वालिद या वालिदा दोनों में से किसी एक का इंतकाल हो गया, वक्त के इमाम है, अल्लामा है, वफात पर रो रहे हैं। लोग हैरतज़दा, अरे इतने बड़े अल्लामा रो रहे हैं, लोगों ने पूछा अरे क्यों रो रहे हो आप, मौत के ऊपर रो रहे हो अपनी माँ की, अपने वालिद की? कहने लगे नहीं, मैं अपने वालिद की मौत पर नहीं रो रहा हूं, मैं इसलिए रो रहा हूं कि जन्नत में जाने के मेरे दो ही दरवाजे थे, अल्लाह ने दो दरवाजे खोल रखे थे, एक दरवाजा बंद हो गया है, उस दरवाजे के बंद होने पर मैं रो रहा हूं। ये औलाद क्या समझेगी वालिदैन की खिदमत करना, वालिदैन के मकाम के मर्तबे को क्या समझ सकती है, शर्म नहीं आती ऐसी औलादों को। और आगे अल्लाह ने फरमाया फलम्मा अस्लमा, अरे दोनों के दोनों सिलेंडर हो गए, दोनों के दोनों सिलेंडर, गैस वाला सिलेंडर नहीं, दोनों के दोनों सिलेंडर हो गए, अल्लाह के हुक्म के सामने सरे तस्लीम दोनों के दोनों ने खत्म कर दिया, दोनों के दोनों राजी हो गए एक कुर्बान करने के लिए। अल्लाह की मोहब्बत में बाप कुर्बान करने के लिए तैयार हो गया और अल्लाह की मोहब्बत में बेटा कुर्बान होने के लिए तैयार हो गया। ये दरसे इब्राहिमी है, ये दरसे कुर्बानी है। छोड़ दो अना, छोड़ दो किब्र, छोड़ दो मैं, ये तमाम जो दिलों के अंदर जो गुबार है, जो मैं है, ये कुर्बानी हमें सिखाती है कि अपने अना को, अपने किब्र को, अपने गुरूर को, इन सब को इस कुर्बानी से पहले कुर्बान कर दो, तब जाकर के आपकी कुर्बानी कबूल होगी, वरना नहीं होने वाली। जानवर ला करके जबा कर देते हैं, सोचते हैं बड़ा कमाल कर दिया है, ये कोई कमाल की बात नहीं है। अल्लाह, मैंने तारीफ को याद रखिए, जो भी चीज अल्लाह की कुर्बत हासिल करने के लिए, उसकी नजदीकी हासिल करने के लिए अल्लाह के लिए किया जाए वो कुर्बानी है। आप अपनी अना को, अपने गुरूर को अल्लाह की रजा के लिए कुर्बान कर दीजिए, यकीनन कुर्बानी का सवाब मिलेगा। दोनों के दोनों सरेंडर हो गए और अल्लाह ने फौरन कहा कद सद्दक्त रुया, बस बस हम यही देखना चाहते थे तुम्हारे दिल के अंदर क्या चल रहा है, तुम्हारे दिल का तकवा हम देखना चाहते थे कि बेटे की मोहब्बत तुम्हारे दिल के अंदर ज्यादा है या मेरी मोहब्बत दिल के अंदर ज्यादा है। वो फदेना हो भी बीबी नजी, ले तुम बहाजिर है, इसको कुर्बान कर डालो, कुर्बान कर दिया।
ये उसी नबी की सुन्नत को हम हर साल ज़िलहिज्जा के 10वीं तारीख को हम ताज़ा करते हैं, मगर ये दर्स हमारे जहनों से गायब हो चुका होता है। ये कुर्बानी हमें याद नहीं रहती, सिर्फ सोचते हैं कि जानवर लेकर के आए कुर्बान कर दें, उसका फोटो ले लें, उसकी वीडियो बना लें, सोशल मीडिया पर वायरल करें, हमने कुर्बानी कर ली माशाल्लाह। ये दर्स नहीं है, ये तकवा के खिलाफ है। तकवा दिल के अंदर होता है। ये चंद बातें इस खुतबे की तमहीन थी, कुछ मसाइल सोचता हूं अर्ज कर दिया जाए तो बेहतर होगा। सबसे पहला मसला यह है कि कुर्बानी के लिए जानवर कैसा हो। तो एक तो शक्ल बता दी गई कि हजरत हाबील ने जिस तरह नहायत ही खूबसूरत, उम्दा, मोटा, ताज़ा फरमा, आदमी अपनी ताकत और इस्ताद के मुताबिक अच्छे से अच्छा बकरा कुर्बान करने की, अल्लाह के हुजूर पेश करने की कोशिश करे, ऐ भी जानवर नहीं चलेगा। हदीस में आता है कि ऐसा जानवर जिस जो लंगड़ा हो, जिसका लंगड़ापन जाहिर हो, ऐसा जानवर जो काना हो, जिसका कानापन जाहिर हो। जाहिर है जब काना की कुर्बानी नहीं हो सकती तो अंधे की कुर्बानी बदरगे वाला नहीं हो सकती। ऐसा भीगापन, ऐसा भीगा जानवर जिसका भीगापन जाहिर हो, देख रहा है इधर और लग रहा है कि देख रहा है उधर, ऐसा भीगा जानवर जिसका भीगापन जाहिर हो, ऐसा लागर और कमजोर जानवर जिसकी हड्डियों में गूदा ना हो, गोश्त ना हो, इसी तरह से ऐसा मरीज जो नहायत ही सुस्त रहता हो, चल फिर ना सकता हो, इन तमाम अयूबो नकाइस से जानवर का पाक होना, खाली होना जरूरी है। और खसी होना ये ऐब, बोलो खसी होना ये ऐब नहीं है। बादशाह अगर बोलते हैं कि जानवर को खसी कर दिया गया, उसे मर्द से नामर्द बना दिया गया, लिहाजा जानवर के अंदर ऐब पैदा हो गया, और ऐसा ऐबी जानवर की कुर्बानी जायज और दुरुस्त नहीं है। क्या जानवर को खसी करना जायज है? क्या जानवर, खसी किए हुए जानवर की कुर्बानी जायज है? एक लंबा मौजू है, इसके लिए मुस्तकिल एक खुतबा चाहिए, तरफैन, ताकि तरफैन के दराइल का तज्जिया किया जा सके, उसके लिए फिर कभी इंशाल्लाह। लेकिन सरे दस्त खुलासे के तौर पर मैं आपको यह बता दूं कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस चीज को ऐब बयान किया है वो ऐब है, जिस चीज को ऐब बयान नहीं किया वो ऐब दार नहीं हो सकती। और खसी करने से तो जानवर का गोश्त लजीज हो जाता है, जानवर के अंदर जो बू होती है वो खत्म हो जाती है, और अल्लाह पाक है, नसीब है, पाकी और नजाफत को पसंद करता है, लिहाजा अल्लाह के हुजूर ऐसे पाक और लजीज जानवर जो कुर्बानी की जाए तो वो अल्लाह के नजदीक ज्यादा मकबूल होगी। और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुस्नद अहमद की रिवायत है, ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين املحين موجعين خصيين, मुस्नद अहमद की सही रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो खूबसूरत धारीदार चितकबरे दुम्बों की कुर्बानी की जो खसी किए हुए थे, खसी शुदा थे, उन जानवरों की कुर्बानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी की। लिहाजा जो अल्लाह और उसका रसूल जिस जानवर को ऐब बयान करे कि ये चीज ऐब है, वो चीज ऐब हो सकती है, ऐबदार हो सकती है, हम और आप कौन होते हैं? जिस चीज को रसूलुल्लाह ने ऐबदार नहीं कहा है, उस चीज को ऐबदार कहने वाले हम और आप कौन हो सकते हैं? लिहाजा खसी किए हुए जानवर की कुर्बानी बिला शुभा जायज। दूसरा सवाल यह है कि कुर्बानी कौन करे, बहुत ही अहम सवाल, कुर्बानी कौन करे। मैंने खुतबे मसनूना में जो आयत तिलावत की थी, फसल्ले लिरब्बिका वन्हर, आप नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए, लिहाजा नमाज पढ़ने वाला शख्स कुर्बानी करे। जुमला याद रखो, कुर्बानी कौन करे? जो शख्स नमाज पढ़ता हो वो कुर्बानी करे। इसलिए बेनमाजी जो सिर्फ जुमा जुमा आते हैं उनकी कुर्बानी जायज होगी, दुरुस्त होगी कि नहीं, जवाब आपके ऊपर है, आप खुद दे लीजिएगा। जो सिर्फ जुमा जुमा आते हैं उनकी कुर्बानी, अल्लाह ताला फरमा रहा फसल ले, पहले नमाज पढ़ो फिर कुर्बानी करो। और अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व मामाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, ऐ नबी कह दीजिए मेरी नमाज, देखो नमाज भी पहले, यहां भी पहले नमाज,
मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सब उसके लिए है, रब्बुल आलमीन जो सारे जहानों का रब है। तो पहले कुर्बानी फिर नमाज। बेनमाजी के दिल के अंदर तकवा नहीं होता है, बेनमाजी मुत्तकी नहीं होता। से याद कर लो, ऐसे लोग जो नमाज नहीं पढ़ते हैं वो अपने कुर्बानियों के ऊपर एक बार फिर से गौर कर लें। जो नमाज नहीं पढ़ते वो अपने कुर्बानियों पर एक बार फिर से गौर कर लें। मैं इसका जवाब नहीं दूंगा, जायज होगी कबूल होगी कि नहीं वो खुद आप दे दीजिएगा। फसल पहले नमाज पढ़ो फिर कुर्बानी करो। और एक मसला ये भी मालूम हुआ कि जो शख्स नमाज दुगाना यानी बकरा ईद की नमाज से पहले कुर्बानी कर ले तो क्या उसकी कुर्बानी होगी? कतान नहीं होगी जी, कतान नहीं होगी। एक सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, देखिए मैं बार बार ये बात कहता हूं कि इबादत के मामले में हमेशा कोई भी इबादत हो, छोटी इबादत हो बड़ी इबादत हो, इबादत के अंजाम देने के मामले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तहजीब करो। रसूल का तरीका पहले सीखो कि रसूलुल्लाह ने इस वक्त में ये अमल किया है कि नहीं किया है, रसूल की सुन्नत क्या बोलती है, पहले वो सीखो। सहाबी रसूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में कुर्बानी नमाज से पहले ही कर लिए, बकरा ईद की नमाज, ईद उल अज़हा की नमाज से पहले ही कुर्बानी कर लिया। इरादा क्या था, नीयत क्या थी कि कुर्बानी का गोश्त जब तक हम लोग नमाज पढ़ने जाएंगे, रसूलुल्लाह का खुतबा सुनेंगे, तब तक हंडियों में गोश्त पक करके तैयार हो चुका होगा, और जैसे ही रसूलुल्लाह नमाज से फारिग होंगे, खुतबे से फारिग होंगे, रसूल के दामन को पकड़ करके लेके आएंगे, ऐ अल्लाह के रसूल चलिए नाश्ता तैयार है, चलिए तनावल फरमा लीजिए। नीयत अच्छी थी, इरादा अच्छा था, मगर चूंकि खिलाफ रसूल खिलाफ सुन्नत थी उनका ये काम था, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, मामले को दरियाफ्त किया, ये कैसे हो गया भाई, अभी तो नमाज पढ़ के आ रहे हैं, गोश्त कैसे तैयार हो गया, कहने लगे या रसूलुल्लाह मैंने तो नमाज से पहले ही कुर्बानी कर ली थी। कहा तुम्हारी कबूल, तिल कशातुल अहमिल, ये सिर्फ कुर्बानी, ये कुर्बानी का गोश्त नहीं है, ये सिर्फ गोश्त की बकरी है, ये सिर्फ बकरी का गोश्त है, ये कुर्बानी अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं होगी, चल दूसरी का। कहा अल्लाह के रसूल दूसरा जानवर नहीं है, मुसिन्ना नहीं है, हाँ एक जानवर है जो दाता नहीं है, जो एक साल को नहीं पहुंचा। आपने फरमाया चल उसकी कर ले, लेकिन आइंदा तेरे बाद तेरे अलावा किसी और के लिए जायज नहीं हो। तो कुर्बानी कौन करे? कुर्बानी वो शख्स करे जो नमाज पढ़े। कुछ एतराजात, कुछ सवालात और हैं। बाज लोग जो अपने आप को रोशन ख्याल तसव्वुर करते हैं और उनके दिलों में उम्मत का बहुत गम है और उम्मत के गम में भूल भूल करके हाथी हुए जा रहे हैं, कहते हैं कुर्बानी ये खिलाफ फितरत है। जब इंसान जानवर को कुर्बान कर रहा होता है, ज़बह कर रहा होता है, तो जानवर बेचारा तड़पता है, लिहाजा ये खिलाफ फितरत है, ये बेरहमी है। जानवर को कुर्बान करने का हुक्म देने वाला बेरहम, और जो शख्स जो लोग भी जानवर को कुर्बान करते हैं वो सबके सब बेरहम। एक इतराज तो ये है, दूसरा एतराज माल का ज़िया है। 15,000, 25,000, 35,000 रुपए का एक बकरा लेकर के आते हो, अगर यही पैसे किसी गरीब को दे दिए जाएं तो उसके घर गृहस्थी चल सकती है, दूसरा एतराज। तीसरा एतराज मवेशियों की किल्लत हो जाती है, जानवर कम पड़ जाते हैं। ये तीन एतराजात हैं, इन तीनों एतराजात के लिए वक्त नहीं है, फिर कभी इंशाल्लाह। एक बात एक जुमले में मैं कह देना चाहता हूँ, अल्लाह ताला ने इसके बारे में फरमाया लकुम फीहा खैर, एक जुमले में तीनों एतराजात के रब्बुल आलमीन ने जवाब दे दिया है, लकुम फीहा खैर, इस कुर्बानी के अंदर तुम्हारे लिए खैर ही खैर है। अब आप, मैं फिक्र दे रहा हूं, आगे पूरी तफसील आप समझ लीजिएगा। एक जानवर इंसान खरीदता है, जिससे खरीदता है उसको पैसा देता है, उस पैसे से उसका घर चलता है, फिर उस जानवर को कसाई जबह करता है या आदमी जबह करता है, चमड़ा कंपनी के पास जाता है, कंपनी से दूसरी कंपनी रोहन और रंगो रूप देती है, फिर उस कंपनी से तीसरी कंपनी, उन तमाम कंपनियों में ट्रक ड्राइवर और कंपनियों में बेशुमार हजारों अपराध काम करने वाले होते हैं, होते कि नहीं होते हैं, फिर इन्हीं चीज़ों से उनकी घर गृहस्थी चलती है, उनकी जिंदगी का पेट भरता है, और इसी तरह से फिर उन चमड़ों से जूते बनते हैं, लेदर के चीज़ें बनती हैं, बेल्ट बनता है, पर्स बनता है, बैग वगैरह तमाम चीज़ें बनती हैं। ये सब बनाने वाले कारीगर कहाँ से,
इनकम कहाँ होती। इसी वजह से बुखारी की रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बकरी का जानवर का ये बकरियों का धंधा करो, इसकी बिजनेस करो, इसके अंदर नहायत ही सराबा बाबरकत है ये बिजनेस, ये तिजारत बकरियों के। यही वजह है कि जितने भी अंबिया कराम गुजरे हैं तमाम अंबियों ने बकरियां चराई, तमाम अंबियों ने अंबिया ने अलैहिस्सलाम ने बकरियां चराई। इसके अंदर अल्लाह ताला ने जुमले के अंदर पूरी पूरा अस अव्वल ता आखिर तमाम तफसील बयान कर दिया है, लकुम फीहा खैर, इसके अंदर तुम्हारी खैर ही खैर। लिहाजा इतराज का पूरा मुकम्मल जवाब देने से मैं कासिर हूँ, वक्त इजाज़त नहीं देता। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें खुलूस दिल से जानवर को कुर्बान करने की तौफीक अदा फरमाए, अल्लाह ताला हमारे दिलों के अंदर तकवा जो है पैदा फरमाए, हमारे दिलों के अंदर जो मैल हैं, जो कुचैल हैं, जो गर्दो गुबार हैं, जो आराइशें हैं हमारे दिलों के अंदर जो जम चुकी हैं इस जानवर को कुर्बान करने से पहले, ऐ अल्लाह तो उन तमाम आराइशों को, उन तमाम गर्दो गुबार को, नफरत को, बुग्ज़ को, हसद को, किब्र को, गुरूर को, अना को, इन तमाम चीज़ों को ऐ अल्लाह हमारे दिलों से खात्मा कर दे, इसका इसको ख़त्म कर दे। ऐ अल्लाह हमें जब तक इस्लाम जिंदा रहे इस्लाम पर जिंदा रहे, और जब खात्मा हो ईमान पर हो। अकुल लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम।